मध्य प्रदेश कसिरव घटना पर एक्शन मोड रे केंद्र और राज्य सरकार कांचीपुरम ओडिशा सह 4 राज्य को आसीथिला ए कसिरव बरगढ़ जिला को 130 कसिरव आसीथिला ताकू ड्रग्स कंट्रोल विभाग तरफ जबत करा जाय लैब को पठा जायछि। तबे राज्यवासी भयभीत होतो नाही बोली भेषज नियंत्रक कहछन्ते। मध्य प्रदेश घटना पर केंद्र सरकार सतर्कतामूलक एडवाइजरी जारी करिसन्ते। कसिरव जबत पर समस्त ड्रगिस्ट केमिस्ट एसोसिएशन और रिटेलर को चेतावनी सह सर्कुलर जारी करा जायछि। लोकल मैन्युफैक्चर कंपनी सह बैठक मध्य होइछि। समस्त को सतर्क रहिबा को कुहा जायछि बोली से कहछन्ते। सब प्रकार कफ सिरप को धरी ए गोटे एडवाइजरी आसी प्रिकॉशनरी कहीं छोट पिला बहुत शिशु माने बहुत सेंसिटिव थांती आउ प्रत्येक एलोपैथिक ड्रग रे किसी साइड इफेक्ट थाए से एज बिकज से बहुत सेंसिटिव एटा को प्रोहिबिट करने को प्रिकॉशनरी एटा एडवाइजरी आसी जाइए 2 वर्ष तल को न देवाई किंतु बैन ड्रग लिस्ट रे एटा आसी नाही सेटा पर्टिकुलरली 26A अंडर रे आमर बैन ड्रग लिस्ट प्रोहिबिटेड ड्रग लिस्ट आसे सेटा से रकम हैनी किंतु छोट पिला को पेडियाट्रिक ये प्रोहिबिट करा रेस्ट्रिक्ट करा जाइए देबा पाई।